बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपकी प्यारी इकरा शाहीन और मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ पोटैटो स्नैक्स रेसिपी। प्यारी सी रेसिपी बनाने के लिए हमने सबसे पहले लेने हैं आलू, उनको कटिंग कर लेना है। आलू तो सबके घर में इजीली अवेलेबल होते हैं, उनको कटिंग कर लेना है, छोटे छोटे स्नैक्स में तब्दील कर देना है। अब हमने इसको एक स्टिक के अंदर डालना है, सारे स्नैक्स जैसे सीख टाइप बनाते हैं ना वैसे पोटैटो इसको डाल के और इसको सारे स्नैक्स बनाने के बाद हमने एक तरफ पानी बॉईल कर लिया था। अब इसके अंदर पोटैटो शामिल करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर करना मत भूलिएगा और ऐसी रेसिपी आप भी घर में बनाएं और दूसरों के साथ शेयर करें। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।